दोस्तों अभी मैं आया हूँ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर दुबई में, एक जगह है मोटर शो में। ये दुबई में चल रहा है अभी 14 नवंबर से 18 नवंबर तक। तो आज है 16 नवंबर, तो आज चांस मिला तो मैं अभी इधर आया हूँ। थर्सडे है आज। तो दुबई मोटर शो में अभी मैं जा रहा हूँ अंदर और आपको आगे दिखाता हूँ उसके अंदर क्या क्या कौन सी लग्जरियस कार है। और मेरे साथ है मेरा दोस्त जुबैर। तो हम दोनों आए अभी, देखते हैं अभी आज कौन सी गाड़ियाँ देखने को मिलती है। वैसे दुबई के रोड पे तो काफ़ी गाड़ियाँ दिखने को मिलती है अच्छी, पर इसके अंदर कोई ऐसी कार है जो अभी तक लॉन्च नहीं हुई, जो आगे जाके लॉन्च होने वाली। और कोई ऐसी भी कार है कि जो कार कॉन्सेप्ट कार है, को दिखाऊंगा। तो मिलते हैं अंदर। दोस्तों ये जो कार आप देख रहे हो, ये कार है लीगोस। जो लीगो होते हैं ना छोटे छोटे, वो ब्लॉक से जॉइंट करके ये कार बनाई है। इसके साथ में ही खड़ी है ये पोर्श। मेरे पीछे है ये दुबई पुलिस की लग्जरियस कार मर्सिडीज ऑडी। दुबई की पुलिस भी लग्जरियस कार यूज़ करती है, और भी काफ़ी लग्जरियस कार है दुबई पुलिस के पास। मेरे चारों तरफ सब लग्जरियस कार आप देख रहे हो। मेरे पीछे ये मर्सिडीज कार। इसका पूरा बोनेट आउट है, पूरा बोनेट भी खुल सकता है इसमें, ऐसा आगे से ऐसा खुलता है। ये जो बुगाड़ी है ये पूरी कार्बन फाइबर की बनी हुई है, यानी पूरी ये बॉडी पे आप जो देख रहे हो पूरा कार्बन फाइबर है। तो इस तरफ सब लग्जरियस कार है जो अभी आपको क्लिप में दिखाई वो, और मेरी राइट साइड पे है ये सब क्लासिक कार है, सब पुरानी कार जो किसी के कलेक्शन में पड़ी होती है, किसी के पास ऐसे ही शौक के लिए कोई घुमाने के लिए रखते हैं। तो ये सब वो क्लासिक कार्स है। और ख़ास इसमें ऐसा होता है क्लासिक कार के अंदर दुबई में, ये जो क्लासिक नंबर प्लेट आप देख रहे हो शारजा की, ये क्लासिक नंबर प्लेट, ये ऐसी नंबर प्लेट, एक वो क्लासिक नंबर प्लेट कोई ही गाड़ी को खाली मिलता है दुबई के अंदर कि जिसकी गाड़ी के अंदर कोई भी पार्ट्स बाहर से मॉडिफिकेशन किया हुआ ना हो और सब पार्ट ओरिजिनल हो। वही गाड़ी में दुबई में ये शारजा की नंबर प्लेट लगती है, क्लासिक नंबर प्लेट है। एक गाड़ी अपने पास भी, वो आगे जाके आपको दिखाऊंगा। बेंटली मार्क देख सकते हो, वो क्लासिक नंबर प्लेट।
दोस्तों आप लोग को क्लासिक कार इसके लिए दिखाई बिकॉज आई एम फैन ऑफ क्लासिक कार। तो मेरे को क्लासिक कार बहुत अच्छी लगती है, तो मैं खास क्लासिक कार देखने के लिए बहुत उत्सुक रहता हूँ। तो मैं इसके लिए क्लासिक कार का आपको दिखाया। आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो। तो दोस्तों टाइम की शॉर्टेज है मेरे पास बहुत, क्योंकि मेरे को और भी एक एग्जीबिशन है इधर, ज्वेलरी का एग्जीबिशन है, उधर भी जाने का है। एक्चुअली मैं वो एग्जीबिशन के लिए इधर खास में आया था, पर चल रहा है तो इधर एक विजिट लगा देता हूँ। तो गाड़ियों में क्या होता है, मैं अभी एक इतनी गाड़ी है इधर, आप सोच नहीं सकते इतनी गाड़ी है इधर। सब जगह पे जाके गाड़ी में बैठ के पूरा व्लॉग करना टाइम कंज्यूम हो जाएगा ज़्यादा। तो मैं आपको जो भी गाड़ी है वो सब गाड़ियाँ बाहर से दिखाता हूँ। दोस्तों आप देखो ये गाड़ी का वो जो पार्ट है पीछे का कितना बाहर है। आई होप यू कैन सी दैट। dirham. This is also 1 lakh dirham. BMW K1600 KT. This is BMW sports bike. दोस्तों इसको क्या बोले, नॉट कार, ये तो पूरा ट्रक जैसा ही है। पीछे ये बाइक है, कॉन्सेप्ट बाइक है, अभी तक हुई नहीं लॉन्च। तो ये दुबई पुलिस चलाएगी आगे जाके फ्यूचर में, वहाँ में उठने वाली बाइक है, आगे जाके शायद पुलिस है ना, दुबई पुलिस, वो उड़ाएगी शायद। दोस्तों ये ऐसी चीज़ है ना दुबई में अंदर, जब भी कोई मॉल में आप जाओ या कोई एग्जीबिशन में जाओ तो ये लोग ऐसे फ्री में दिखाने के लिए रखते हैं। तो दोस्तों थोड़े चल के थक गए तो सोचो उधर जाके मसाज कर ले, थोड़ा मसाज किया, रिलैक्स हो गया। तो ये सब मर्सिडीज़ की कार से इधर, पुरानी फिर नई। तो गाइस आप देख सकते हो इसके व्हील्स डेविल्स। ओए ये तो ऐसा लगता है कि कोई वो फाइटर जब वो बैक साइड ना, वो ऐसा लगता है। ये जो आप गाड़ी देख रहे हो ये 5000 हॉर्स पावर की कार है, 5000 हॉर्स पावर, रियली अमेजिंग। दोस्तों ये जो गाड़ी है ये भी 5000 हॉर्स पावर की है, डेविल्स, आप देख सकते हो। और ये इसका इंटीरियर है। मेरे लेफ्ट साइड पे भी 5000 हॉर्स पावर है और राइट साइड पे भी 5000 हॉर्स पावर है। और अभी एक दूसरी भी एक हिंटिंग चीज़ दिखाने जाता हूँ आपको। दोस्तों मेरे पीछे देखो,
यार ये क्या चीज़ है, इसको क्या बोले। हाउ मच फॉर दिस वन? 1.6 million dirham. So cheap. So this is allowed to drive in the road, this car? This is for mountain and For mountain? desert. So desert, how? दोस्तों आप देखो ये कार ये भी कार नहीं बोल सकते इसको, ये म्यूटन है, आधी कार और आधा रास्ते पे चलेगी नहीं, ये तो भाई उड़ेगी हवा में। लगता है कि ये पीछे की फ्लाइट लगा दी, प्लेन का पीछे का पिछवाड़ा लगा दी और आगे की कार हो, ऐसा लग रहा है। तो इज दिस कार और इज दिस फ्लाइट? Guys, these are Ferraris. Fine. दोस्तों ये है एस्टन मार्टिन। This is मैक्लेरन। तो हर तरफ कार्स ही कार्स दिख रही है, इन्फिनिटी, मर्सिडीज, कैडिलैक, BMW, ऑडी, पोर्श, मैक्लेरन। दोस्तों अभी विदाई लेने का टाइम आ गया, काफ़ी टाइम इधर स्पेंड किया, ऑलमोस्ट 2.5-3 घंटा इधर कैसे निकल गया मालूम ही नहीं पड़ा। हर एक गाड़ी में बैठे, हर एक गाड़ी की इंटीरियर देखी, और 10 मिनट का वीडियो होता है, इसके लिए काफ़ी चीज़ कट ऑफ करनी पड़ती है। फिलहाल अभी जा रहा हूँ, आई लाइक दिस स्मॉल कार। तो फिलहाल अभी जा रहा हूँ घर पे, कल फ्राइडे है और वही रितेश के साथ दूसरा वीडियो बनाऊँगा। तो आई होप यू लाइक दिस वीडियो अगेन, and if you like this video please press like button and subscribe my channel if you're new in this channel so we can make more video like this. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खावानो पीवानो मजा मारेवानो।